रेलवे स्टेशन पर एक पुरानी ट्रेन कई दिनों से रखी हुई थी। एक चिड़िया उस पर अपना घोंसला बना देती है और फिर उसी घोंसले में वो अपने अंडे देती है और कुछ दिनों बाद ही उन अंडों से नन्हे चिड़िया के बच्चे निकलते हैं। चिड़िया बहुत खुश थी। एक दिन चिड़िया दाना लेने जाती है और तभी अचानक ट्रेन चल पड़ती है। और जब चिड़िया आती है तो देखती है कि ट्रेन उस जगह पर नहीं है और चिड़िया के बच्चे ट्रेन के साथ ही चले जाते हैं। चिड़िया अपने बच्चों को चारों ओर ढूंढने लगती है, लेकिन ट्रेन जा चुकी थी। चिड़िया काफी उदास होकर पेड़ की डाली पर बैठी होती है। तभी वही ट्रेन उसी स्टेशन पर वापस आती है और चिड़िया अपने बच्चों से मिल जाती है और एक साथ सभी अपना घोंसला छोड़कर खुले आसमान में उड़ जाते हैं।